अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की एक नई वीडियो के साथ। आज की वीडियो में हमारे पास ये एलईडी बल्ब पड़े हुए हैं और अभी जो है हम इनको रिपेयरिंग करते हैं और इनको हम चेक करते हैं कि इसमें कौन सा मसला फॉल्ट है जिस वजह से ये काम नहीं कर रहे हैं। दोस्तों अभी जो है हम इनको चेक करते हैं कि इनमें कौन कौन सा मसला फॉल्ट है। दोस्तों अभी जो है हम इसको लगाते हैं, इसको चेक करते हैं। ये देखें, ये भी काम नहीं कर रहा। अभी जो है हम दूसरा एलईडी बल्ब है इसको भी लगाते हैं, ये भी काम नहीं कर रहा। अभी जो है ये तीसरे नंबर वाला ये भी काम नहीं कर रहा। अभी जो है इसको हम लगा के चेक करते हैं। ये देखें, ये भी दोस्तों काम नहीं कर रहा। ये सारे एलईडी बल्ब जले हुए हैं। अभी जो है हम इनको रिपेयरिंग करते हैं और इनको रिपेयरिंग करने का बहुत ही ईजी तरीका है जो आप अपने घर में भी इनको दोस्तों रिपेयरिंग कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नहीं हो तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। दोस्तों मैंने पहले वीडियो एलईडी बल्ब के ऊपर बनाई हुई थी जिसके ऊपर निशान वगैरह नज़र आए हो तो फिर आप उसको किस तरह रिपेयरिंग कर सकते हैं वो हमने पहले वीडियो बनाई हुई थी। और अभी जो है ये देखें, ये एलईडी जो बल्ब है इसके ऊपर कोई निशान दाग वगैरह कोई भी नज़र नहीं आ रहा। और आपने इस एलईडी बल्ब को आपने किस तरह रिपेयरिंग करना है बहुत दोस्तों इसका भी बहुत ही इजी तरीका है जो आपको इस वीडियो में हम बताएंगे कि आप बगैर जिसके ऊपर बल्ब जला हुआ नज़र भी नहीं आ रहा आपका एलईडी बल्ब, ना ही इसके ऊपर निशान वगैरह कोई भी देखें बिल्कुल नज़र नहीं आ रहे। और इसको आपने किस तरह रिपेयरिंग करना है और आप इसको घर में भी रिपेयरिंग कर सकते हैं। और आपके पास काबिया सोल्डरिंग पेस्ट वगैरह हो तो फिर आप इसको किस तरह रिपेयरिंग कर सकते हैं। दोस्तों इसको आपने एलईडी बल्ब को आप किस तरह चेक करोगे, चेक करने का भी आपको बहुत ही इजी तरीका बताएंगे कि आपने इसको किस तरह चेकअप करना है। ये देखें दोस्तों, आपके पास इस तरह छोटी सी एक वायर का पीस होना चाहिए और इसको आपने एक एक एलईडी जो है इसके ऊपर आपने लगाना है। और इसको कौन कौन सी साइड से लगाना है, इसके ये नीचे वाली साइड जो है ये प्लस वाली है और ऊपर वाली साइड जो है इसकी ये वाली माइनस की है। आपने ये सब जो एलईडी बल्ब हैं इनके एक एक के ऊपर आपने लगा के इसको चेक करना है कि किसी एक बल्ब के जलने से आपका पूरा एलईडी बल्ब ख़राब हो सकता है। उसके लिए आपने इस तरह इन सब के ऊपर लगा के इस तरह आपने चेक करना है कि इसमें कौन सा एलईडी बल्ब जला हुआ है जिस वजह से आपका पूरा एलईडी बल्ब ख़राब हो गया है। दोस्तों ये देखें, अभी जो है हम इसको चेक करते हैं। ये देखें, इसका ये वाला जो एलईडी बल्ब है इसके ऊपर निशान वगैरह दाग ब्लैक कुछ भी नहीं है और इसके अंदर ही से इसका जो राड है ये जल गया जिस वजह से ये काम नहीं कर रहा। ये देखें दोस्तों, इसके ऊपर बिल्कुल छोटा सा निशान भी नहीं है। ये देखें, ये हमारा जो एलईडी बल्ब है इसके एक एलईडी की जलने की वजह से हमारा पूरा एलईडी का जो है ये सिस्टम ख़राब हो गया है। दोस्तों आपने इस तरह ये वाला जो एलईडी बल्ब है इसके ऊपर आपने निशान लगा देना है जिससे आप इसको भूलोगे नहीं। ये देखें, अभी जो है इसके ऊपर हमने निशान लगा दिया है और उसके बाद अभी जो है हम इसको रिपेयरिंग करते हैं। दोस्तों ये देखें, अभी जो है हमने इसके ऊपर निशान लगा दिया है और इसका निशान लगाने के बाद इसकी जो एलईडी जली हुई है आपने इस एलईडी को आपने टेस्टर के साथ आपने इस एलईडी को इसके ऊपर से हटा देना है। ये नीचे से जल के ख़राब हो गई है। ये देखें, अभी इसका कनेक्शन ख़त्म हो गया था, इस वजह से एक ही एलईडी जलने की वजह से हमारा पूरा जो एलईडी बल्ब है वो ख़राब हो गया था। अभी जो है हम इसको रिपेयरिंग इस तरह करेंगे कि हमारी दूसरी एलईडी वो काम करें जिससे ये देखें, अभी जो है इसका पॉइंट को हमने काबिये के साथ एक कर दिया है। दोस्तों अभी जो है हम इसको वापस बंद करके फिर इसको चेक करते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अभी जो है दोस्तों हम इसको लगा के चेक करते हैं। ये देखें, अभी जो है हमारा एलईडी बल्ब जो है ये बिल्कुल ठीक हो गया है। खुदा हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद। नेक्स्ट वीडियो की इंतज़ार करना और कमेंट में ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी।